सभी दोस्तों को नमस्कार। मैं अमित अब एक बार फिर लेकर हाजिर हूँ यूपी डीएलएड थर्ड सेमेस्टर क्लास। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग आज हृदय ज्ञान पढ़ेंगे। जो हमारा इससे पहले रक्त परिसंचरण पढ़ा था उसी के बाद से हमारा ये है आज हृदय ज्ञान। इससे बहुत सारे क्वेश्चन बनेंगे जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और एकदम बेसिक टॉपिक जहां से क्वेश्चन आपके पेपर में आते हैं उसी बेस पे हमने तैयार किया है सिलेबस। तो चलते हैं और शुरू करते हैं अपना पहले। उससे पहले आप अगर नए हैं इस चैनल को तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा हमारे चैनल को और ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों को शेयर करिएगा। तो स्टार्ट करते हैं हृदय ज्ञान। तो हमारा क्या है, स्टेथोस्कोप। स्टेथोस्कोप क्या होता है इसके बारे में जानकारी ले लेते हैं। जो हम डॉक्टर आला जिसे हम लोग नहीं बोलते हैं वही होता है स्टेथोस्कोप। इससे क्या होता है, हम लोग क्या है हृदय की धड़कन नापते हैं। देखिए जब डॉक्टर कहता है कि नहीं आपकी बीपी नापने के लिए एक क्या होता है हार्ट पे लगाता है, दूसरा कहां लगाता है अपने कान में लगाता है और तीसरा क्या है पंप करता है बीपी से। उससे हमारा क्या है वो रक्तचाप के लिए होता है और हृदय के स्टेथोस्कोप से हृदय की धड़कन नापता है। तो दोनों चीजों के लिए अलग अलग कार्य है, दो चीजें वहां इस्तेमाल होती है वो अलग। लेकिन जो कान में लगाता है स्टेथोस्कोप उससे हम हृदय की धड़कन नापते हैं। तो इसका बेसिक उपयोग क्या करते हैं, इससे क्या करते हैं हम चिकित्सकों द्वारा क्या होता है हृदय की धड़कन को सुनने के लिए प्रयोग किया जाता है और यह ध्वनि परिवर्तन के सिद्धांत पे कार्य करता है। तो याद रख लीजिएगा स्टेथोस्कोप जो स्कोप किस चीज के लिए प्रयोग होता है, किस सिद्धांत पे कार्य करता है, तो आपको पता होना चाहिए। ध्वनि परिवर्तन के सिद्धांत पे कार्य करता है और किसके लिए, हृदय की धड़कन नापने के लिए प्रयोग किया जाता है। कौन, स्टेथोस्कोप। इस चीज को याद कर लीजिएगा, दो क्वेश्चन यहां से तैयार होते हैं। अगला है हृदय की मांसपेशियों में किसी प्रकार की रुकावट आ जाने पे से हमारा क्या होता है दिल का दौरा पड़ जाता है। यानी हमारा जो ब्लड हृदय में जो पहुंचता है यानी हार्ट पे जो हृदय पहुंचता ब्लड पे सर्कुलेट होता है परिसंचरण तंत्र में, वहीं पे अगर हम कहीं कैपिलरी ट्यूब में या किसी चीज में वेसल में क्या है जरा सी प्रॉब्लम आने पर हमारा रक्त स्राव बहने की गति क्या होती है धीमी हो जाती है या बंद हो जाती है, तो उससे दिल का दौरा पड़ जाता है। तो दिल का दौरा किस कारण पड़ता है आपको पता चल गया। हृदय के संकुंचन यानी सिकुड़ना, ठीक है, यानी शिथिलन, इसी को संकुंचन या शिथिलन कहते हैं। डिस्टेरोल या को सम्मिलित रूप से क्या दिल की धड़कन कहते हैं। इन दोनों के संकुंचन और वह शिथिलन, एक बार सिकुड़ना एक बार बढ़ना की पूरी संपूर्ण क्रिया को हम क्या कहते हैं दिल की धड़कन कहते हैं। तो याद रखिए लीजिएगा यह है हमारी दिल की धड़कन यानी हार्ट का सिकुड़ना और फैलना ही क्या है पूरे एक संयोग को क्या कहते हैं दिल की धड़कन कहते हैं। एक स्वस्थ मनुष्य में हृदय की धड़कन कितने बार धड़कती है, 72 बार। ये तो आपको पता ही है, लेकिन एक भ्रूण में श्वसन की क्रिया यानी दिल की धड़कन कितने बार होती है ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। तो याद रखिएगा एक भ्रूण में कितने बार 150 बार होती है। और एक क्वेश्चन होता है कि एक जो धड़कन में हमारा कितना लगभग रुधिर पंप किया जाता है। ये क्वेश्चन हम मेरे हिसाब से सुपर टेट में पूछा गया है, ये आपके बीडीसी में भी कई बार रिपीट हुआ है। तो याद रख लीजिएगा एक धड़कन में कितना 70 मिलीमीटर, ठीक है 70 मिलीलीटर क्या होता है ब्लड को पंप किया जाता है एक धड़कन, यानी एक बार हृदय का सिकुड़ना और एक बार हृदय का फैलने की क्रिया में इतना होता है 70 मिलीमीटर रुधिर का क्या होता है पंप किया जाता है रुधिर। तो यह है एक छोटा सा रिकैप लेते हैं, इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे आज लव और यानी जो हृदय की धड़कन नापते हैं तो उसमें कौन सी आवाज आती है उसके बारे में भी जानकारी आज अभी लेंगे। तो चलते हैं पहले इसके बाद स्टेथोस्कोप। ये क्या करता है हृदय की धड़कन नापने के काम आता है। और अगर किसी प्रकार की क्या होता है हृदय के ब्लड सर्कुलेशन में क्या होता है रुकावट आ जाती है तो उससे दिल का दौरा पड़ जाता है। एक सिकुंचन और एक शिथिलन की क्रिया को हम लोग क्या कहते हैं एक दिल की धड़कन कहते हैं। स्वस्थ मनुष्य का दिल की धड़कन कितनी बार होती है एक मिनट में 72 बार होती है, लेकिन भ्रूण की जो श्वसन की क्रिया होती है वो 150 बार होती है एक मिनट में। और एक दिल की धड़कन में कितना ब्लड पंप होता है 70 मिलीलीटर। बस इतना था कॉन्सेप्ट, इसको याद कर लीजिएगा, एक बार में पढ़ेंगे और आपको याद हो जाएगा। बस एक बार रिकैप करके वीडियो देख लीजिएगा, आपको याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलते हैं नेक्स्ट लेते हैं
लब और बब यानी हमारी जो दिल की धड़कन है उससे कौन सी नापते कौन सी आवाज आती है और किसके लिए आती है, तो उसके बारे में जानकारी लेते हैं, चलते हैं उस तरफ। तो दोस्तों हमारा अगला टॉपिक है क्या, लब और डब, यानी हृदय की धड़कन को जब हम नापते हैं तो क्या आवाज आती है। तो हृदय की धड़कन एक स्पंदन के बार 2 बार होने पर क्या होती है, हमें ये आवाज सुनाई देती है। एक बार सिकुड़ता है, एक बार फैलने के बाद होता है। यानी यह नीले प्रकुंचन, यानी हमारा जो नीले होता है हार्ट के नीचे वाले भाग होता है उसके प्रकुंचन क्या प्रारंभिक दशा को प्रदर्शित करती है। यानी प्रकुंचन यानी सिकुड़ना और फैलना, ठीक है, तो उसके कारण होती है। इससे कौन सी आवाज आती है, हल्की सी लब की आवाज आपको प्रदर्शित होती है। यह आवाज त्रिवाली और द्विवाल्व होता है। हार्ट में देखिए जब नीचे की ओर आते हैं, आपसे डायग्राम बनाए थे, तो यहां से एक यहाँ पे क्या होता था, यहाँ पे एक वाल्व लगाता था। अलिंद से आने के बाद नीले से के बाद ऊपर जब चढ़ता था तो यहाँ पे एक त्रिवाल्व और दूसरी साइड एक द्विवाल्व लगा होता था। तो इनकी जब हार्ट से ब्लड को क्या ऊपर चढ़ता है तो उसी की क्रिया को क्या कहते हैं, त्रिवलनी और द्विवलनी नीले कपाटों के क्या होते हैं, बंद होने की क्रिया के कारण। जब ब्लड ऊपर चढ़ जाता है तो आपस में ब्लड नीचे ना आए, इसके लिए उसको क्या है, त्रिवाल्व कपाट को क्या करते हैं, बंद करते हैं। तो उसके कारण ये आवाज हमको सुनाई देती है। और इस आवाज को क्या कहते हैं, सिस्टोलिक ध्वनि कहते हैं। क्या कहते हैं, सिस्टोलिक ध्वनि भी कहते हैं। देखिए दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिए, आखिरी समय तक देखेंगे, आपको कुछ ना कुछ बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट मिलेगा। जिन लोगों को आता है उनको लिए बढ़िया दोस्तों, लेकिन आप पूरा देखेंगे तो आपको भी कुछ ना कुछ मिलेगा। मैं इतना लेकर चलता हूं सिलेबस कि आपका ये सुपर टेट तक काम आएगा। सुपर टेट में आपको ये फिर एक बार पढ़ना पड़ेगा। तो इसे क्या कहते हैं, सिस्टोलिक ध्वनि कहते हैं। अब कह ले कि सिस्टोलिक ध्वनि में कौन सी आवाज आती है, लब डब या लब लब या लब डब या सीधे केवल लब। तो आप क्या बताएंगे, कौन सी ध्वनि आती है, केवल लब। आपके क्वेश्चन यहीं से बनते हैं। या लब में कौन सी ध्वनि आती है, उसे क्या नाम से पुकारते हैं, सिस्टोलिक या एनीथिंग, कुछ भी नाम दे दे तो आप क्या कहेंगे। तो इस चीज को याद रखिएगा, क्वेश्चन ऐसे घुमाकर आपसे पूछे जाएंगे। तो अगला है हमारा क्या, हृदय का शिथिलन। यानी हृदय जब अपने आप को शिथिल करता है, एकदम सिकुड़ने के बाद, फैलने के बाद जब क्या होता है, अपने आप को एकदम रेस्ट में लाता है, तो उस क्रिया में हमें क्या कैसी आवाज आती है, डब की आवाज आती है। इसमें डब की आवाज आती है। यह अर्धचंद्राकार कपाटों के बंद होने के कारण होती है। ये चीज एकदम याद रख लीजिएगा, किस कारण होती है। इसे क्या कहते हैं, डायस्टोलिक ध्वनि कहते हैं। याद रखिएगा, हृदय के शिथिलन के कारण कौन सी आवाज आती है, तो उसमें डब की आवाज आती है। और इस ध्वनि को क्या कहते हैं, डायस्टोलिक ध्वनि कहते हैं। इस चीज को एकदम नोटिस कर लीजिए, मेजर कर लीजिए और स्क्रीनशॉट लेकर इसको रख लीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ जो आता है, जो लब और डब की ध्वनियां होती हैं, इसको हम क्या कहते हैं, किससे नापते हैं, स्टेथोस्कोप के कारण नापते हैं। ठीक है, याद रखिएगा, जो आला जिसे हम लोग बोलते हैं वही है स्टेथोस्कोप। यानी लब और डब की ध्वनियों को हम किसके द्वारा मेजर करते हैं, स्टेथोस्कोप के द्वारा मेजर किया जाता है। तो एक बार फिर से रिकैप, लब की ध्वनि हमारे क्या होते हैं, नीले प्रकुंचन, यानी हार्ट के नीचे वाले भागों को नीले प्रकुंचन के कारण होती है। इसमें हल्की सी लब की आवाज आती है। इसलिए आवाज किस कारण आती है, द्विवाल्व और त्रिवाल्व के बंद होने के कारण हमें आवाज आती है। इसको हम क्या कहते हैं, डिस्टोलिक ध्वनि कहते हैं। क्या, सिस्टोलिक ध्वनि, सॉरी सिस्टोलिक ध्वनि कहते हैं। इस चीज को याद रखेगा। डब की आवाज क्या क्या होती है, हृदय के शिथिलन के कारण आती है। इसमें क्या होते हैं, अर्धचंद्राकार जो कपाट होते हैं उनके बंद होने के कारण होती है। इसको हम लोग डायस्टोलिक ध्वनि कहते हैं। लब और डब की ध्वनियों को हम क्या है, एक संपूर्ण हार्ट का स्पंदन मानते हैं। और इसी के कारण हमें किससे नापते हैं, स्टेथोस्कोप के कारण हम इससे क्या करते हैं, हृदय की धड़कन को नापते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट करके बताइए और अपने दोस्तों को भी शेयर करिएगा। तो आज के लिए क्लास यहीं खत्म करते हैं, और आपको पसंद है तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों। तो अभी अपने फ्रेंड्स को जाने के दीजिए अनुमति। धन्यवाद, थैंक यू।